ये सिग्नेचर आप दिखाते हैं मुझे ज़रा लोगों को। ये आहत नयानी, वन एंड ओनली। बहुत टाइम पहले से है, मतलब ये अच्छा। इसको आपको 5-7 साल हो गए। और लंच 5-6 साल। लंच आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वेरी नाइस। बहुत मज़ा आया। चलें बस। अभी क्या अपडेट है? कराची वाली फील आ रही है। बाकी ये कि अपडेट ये है कि साउंड चेक के लिए निकल रहे हैं ठीक हो गया और इंशाल्लाह ये कि इंशाल्लाह। अली भाई साउंड चेक के लिए निकलते हैं लॉबी से। थैंक यू। सीन ऑन है और साउंड चेक के लिए जा रहे हैं हम, तो बस मिलते हैं इंशाल्लाह। थैंक यू। तो ये गाड़ी आ गई है और इसमें हम जाएंगे। वैन में सामान जा रहा है। चले सिकंदर भाई। ओके थैंक यू। अब ये हम रास्ते में हैं, तो अब हम जा रहे हैं शो के लिए वेन्यू पे। और आप देख लें कि मॉरिशस की गलियाँ देख लें। एक्शन में है और सामान हम ले रहे हैं सारा। रॉक कर देंगे जी, रॉक कर देंगे। वेन्यू आ गए, तो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। अब हम स्टेज पे जा रहे हैं। आसिफ भाई, हाउ इज यू फीलिंग? My feeling is good. Backline is complete done. आसिफ भाई ने एंड कर दिया भाई। आसिफ भाई ने एक एक चीज़ कर दी, मतलब हमसे ज़्यादा काम तो इन्होंने किया। अब सिर्फ इसको अब उमैर को सिर्फ iPad लगाने, बाकी कंप्लीट। मतलब ऐसा मैनेजर आपने नहीं देखा। फाइनल है ये बात। सिकंदर भाई, ऐसा मैनेजर आपने नहीं देखा यार। एक एक चीज़ हुई है मतलब। और आद भाई जो है इस वक्त लिट ड्रम किट सेटअप हो रहा है। सीन ऑन है। भाग भाग के ड्रम बने। छोटी बात फाइनल है, फाइनल है। नो बिग डील। अच्छा वो सही कह रहा था, ये 20 इंच चाहिए। अरे 20 हो या 18 हो, साउंड निकल आएगा। सिकंदर ये थोड़ा गलत लगा दिया। आहत सिकंदर, मैं कर देता हूँ, आप बोलो। आहत थैंक यू, थैंक यू। भाई ये सब आसिफ भाई ने करवाया ना। नहीं मैं कौन होता करवाने वाला है? सर आपने जो राइडर इतना बड़ा भेज दिया ना। मैं क्यों तुम्हारे पीछे राइडर के लिए पड़ा रहता हूँ? हाँ ये है। बैठ के पीछे पड़ा रहा हूँ मैं आहत इसके। और ये आदिल भाई के लिए टोनी बब। मतलब आप ये चेक करें, हेड चेक करवाएं। ये ब्रांड न्यू हेड है। मतलब ये ब्रांड न्यू है। देखिए आप सब लगवाएं। सर आप खुद ब्रांड न्यू है। सिग्नेचर सीरीज, सिग्नेचर दिखा दें दोबारा एक दफ़ा। एक सेकंड, आया नहीं। वाह फाइनल है। अच्छा, हाउ मच टाइम यू विल टेक टू फिनिश ऑल द सेटअप? इंग्लिश बोल दी। अबे यार, अबे हम तो समझ गए, लोग वहाँ समझ गए। क्या मसला हो गया?
खिसक जाएगा अरे इसने क्या किया, जो अपने स्पाइक्स थे ना उसको ठोक दिया ना उस पे खड्डा किया और जो स्पाइक्स थे वो उसको उसको अंदर जमीन में हाँ अली भाई हम लोग एक दिन पहले आए थे साउंड चेक के लिए, अभी ड्रम सेट हो रहा है, उमैर बहुत मेहनत कर रहा है। मैं कहा अच्छा मैंने कर ली ना। हैदर भाई क्या बोलूँ, स्क्रिप्ट दे दिया करो पहले मुझसे। साउंड चेक पे आया साउंड मैं चेक बस। हो रहा है यार, जैसे बोला मैं क्या बोलूँ। भाई लगा ले माइक, हाथ भाई माइक लगा ले अब। हाँ टॉम्स पे और इधर भी। साउंड चेक। हाँ एक वायरलेस लगा था। कुछ कहना चाहिए आप हैं? हो गया अच्छा, क्या कहना चाहेंगे, मॉरिशस आ गए? तो ये है कि जरा चल रहा है। अब आप देख लें, यासिफ भाई आ गए, ये देखें एंड हो गया, एंड हो गया, फाइनल है। एंड है, फाइनल है, किंग है किंग। तो बस ये सारा सीन है, तो आ गए हैं, मॉरिशस आ गए हैं। बेकार आदमी। अच्छे हैं ये। चलो ठीक हो गया, शुक्रिया, फाइनल हो गया। अब तो इसको क्या आग लगा दूं। क्या कहना चाह रहे हैं आप, क्या कह रहे हैं मॉरिशस में? मॉरिशस में आ गए हैं फिलहाल, तो साउंड चेक हो रहा है। और क्या कहना चाहेंगे वेंडर वगैरह या सामान वगैरह? फाइनल है यार, ये एलईडी इसका ये देखें कपड़ा चढ़ा हुआ है ना इस पे ब्लैक, ताकि बुरा ना दिखे। आसिफ भाई ने किया है सब। वाह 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 आसिफ भाई, सारी लाइटिंग वाइटिंग ये वो सब आसिफ टैग भाई। राइटर, अच्छा अच्छा, तो फाइनल है। बस दुख। दुख तो बहुत है। तो ये अली भाई कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में? नहीं, ये कुछ नहीं कहना चाह रहे, ये कह रहे हैं सिर्फ मैं हंसूंगा। क्या मुझे आवाज नहीं आ रही। बस सही है। तो अच्छा, तो ये फाइनल हो गया। फाइनल है चलो इसका। मुझे अभी साउंड कैसा लगा, कैसा आ रहा है हाथ? अब सही किया। अब सही। हाँ भाई सब खैरियत है। भाई का व्लॉग है, उमैर के लिए कुछ स्पेशल, कैसा साउंड इनकी मॉरिशस में? कल सालगिरह थी, तो आज हमारे साउंड चेक है, कल शो के बाद इनकी तरफ से दावत है, इंशाल्लाह हम सब शामिल होंगे। अभी मैंने किया, एक गाना बजा लो। एक गाना तो है, ड्रम जैम भी। हाँ करो, ये पैक क्यों कर रहे हो? पैक नहीं करना है अभी। वो नदीम भाई का तो ड्रम जैम और अच्छा सही है सही है सही है। हाँ फैसल भाई का गिटार ये है बड़ा खूबसूरत वैसे ये बिल्कुल। अरे चलो यार बजा रहे यार।
गाना बजा रहे हैं हम। वीडियो बन रही है लाला, वीडियो बन रही है आपकी, ये जाएगी इंस्टाग्राम पे। घटिया बातें करते हैं। बॉयज आ गए, KFC जा रहे हैं, मॉल में आ गए हम लोग। और अदील भाई भी आ रहे हैं। खुद खा लें। अबे मैंने नहीं की। हमें KFC यहाँ खिला रहा है मॉरिशस में। साउंड चेक डन। थैंक यू सो साउंड चेक, थैंक यू। पर जिसको अपने चिकन KFC चल रहा है। यू उमर, थैंक यू इन्होंने। सो मच भाई। हाँ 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 उमर की आज बर्थडे है और उमर की तरफ से ट्रीट है सबको।